सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं गुरप्रीत सिंह और दोस्तों आज मैं लेके आया हूं स्पीकर ऑडियो टेस्ट कंपैरिजन। यहां पर मेरे पास लेटेस्ट डिवाइस है टेक्नो का कैमॉन आई ट्विन और दोस्तों इसका मैं कंपैरिजन करने जा रहा हूं बाकी तीन फोन्स के साथ। एक है Redmi 5, दूसरा है Infinix Hot S3 और लास्ट डिवाइस है Infinix Hot 6 Pro। दोस्तों ये टेस्ट को मैं परफॉर्म करूंगा इस डिजिटल लेवल साउंड मीटर की मदद से और दोस्तों इसी डिजिटल लेवल साउंड मीटर में जो वैल्यू कम से कम मुझे 2 बार देखने को मिलेगी मैं उसको कंसीडर करूंगा। इस स्पीकर ऑडियो टेस्ट कंपैरिजन को दोस्तों मैं 2 पार्ट में डिवाइड करूंगा। पहले हम रिंगटोन को प्ले करेंगे जो फोन के अंदर होती है और दूसरे राउंड के अंदर हम YouTube की वीडियो को प्ले करेंगे। दोनों ही राउंड्स के अंदर दोस्तों हम ये देखेंगे कि क्या हमें मैक्सिमम आउटपुट देखने को मिलती है रिंगटोन टेस्ट में भी और YouTube टेस्ट में भी। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट कर देते हैं हम Redmi 5 से। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अब सेटअप को जो है वो तैयार कर लिया है। Redmi 5 का स्पीकर ओरिएंटेशन इस तरफ है तो उसी तरह मैंने फोन को सेट किया है। तो दोस्तों चलिए अब एक रिंगटोन को प्ले कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर एक और रिंगटोन को प्ले करते हैं। तो ऑलराइट दोस्तों, जो हमें मैक्सिमम आउटपुट देखने को मिली रिंगटोन टेस्ट के अंदर वो थी 91 डेसिबल्स। तो चलिए दोस्तों अब बारी आती है सेकंड राउंड की। प्ले कर देते हैं हम एक YouTube की वीडियो को। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मिस्टर टेकी, एक और टेक वीडियो अपने चैनल पर लेकर आया हूं। दोस्तों आज हम कर रहे हैं अनबॉक्सिंग। एक और नया डिवाइस हमारे पास यहां पर कंपनी की तरफ से आ चुका है। ये है टेक्नो का कैमॉन आई ट्विन। जी हाँ दोस्तों, ये मेड फॉर इंडिया डिवाइस है। दैट मींस ये पहले इंडिया में लॉन्च हो रहा है, उसके बाद ये शायद चाइना में लॉन्च होगा। एंड फिलहाल ये वेरिएंट हमारे पास कंपनी की तरफ से आ चुका है। बॉक्स कुछ दोस्तों इस तरीके से यहाँ पर नजर। तो दोस्तों YouTube टेस्ट के अंदर जो हमें मैक्सिमम आउटपुट देखने को मिली वो थी 90 डेसिबल्स। दोस्तों नेक्स्ट बारी आती है Infinix Hot S3 की। तो दोस्तों Infinix Hot S3 का भी स्पीकर ओरिएंटेशन इस तरफ है तो उसी तरह मैंने फोन को सेट किया है। चलिए अब हम एक रिंगटोन को प्ले कर देते हैं। एक और रिंगटोन को प्ले करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों रिंगटोन टेस्ट के अंदर 90 डेसिबल्स हमें मैक्सिमम देखने को मिले हैं। सेकंड राउंड की बारी आती है दोस्तों, प्ले कर देते हैं हम एक YouTube की वीडियो को। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मिस्टर टेकी, एक और टेक वीडियो अपने चैनल पर लेकर आया हूं। दोस्तों आज हम कर रहे हैं अनबॉक्सिंग। एक और नया डिवाइस हमारे पास यहाँ पर कंपनी की तरफ से आ चुका है। ये है टेक्नो का कैमॉन आई ट्विन। जी हाँ दोस्तों, ये मेड फॉर इंडिया डिवाइस है। दैट मींस ये पहले इंडिया में लॉन्च हो रहा है, उसके बाद ये शायद चाइना में लॉन्च होगा। एंड फिलहाल ये वेरिएंट हमारे पास कंपनी की तरफ से आ चुका है। बॉक्स कुछ दोस्तों इस तरीके से यहाँ पर नजर आता है। टेक्नो कैमॉन आई ट्विन यहाँ पर मेंशन कर रखा है। YouTube टेस्ट के अंदर दोस्तों हमें जो मैक्सिमम आउटपुट देखने को मिली वो थी 89 डेसिबल्स। अब दोस्तों नेक्स्ट बारी आती है Infinix Hot 6 Pro की। यहाँ पर दोस्तों Infinix Hot 6 Pro का स्पीकर ओरिएंटेशन इस तरफ है तो उसी तरह मैंने फोन को सेट किया है। चलिए अब हम एक रिंगटोन को प्ले कर देते हैं। एक और रिंगटोन को प्ले करते हैं दोस्तों।
रिंगटोन टेस्ट के अंदर दोस्तों 91 डेसिबल जो है मैक्सिमम देखने को मिले हैं। दोस्तों बढ़ते हम अपने सेकंड राउंड की तरफ, प्ले कर देते हैं हम यहाँ पे एक यूट्यूब की वीडियो को। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मिस्टर टेकी, एक और टेक वीडियो अपने चैनल पर लेकर आया हूं। दोस्तों आज हम कर रहे हैं अनबॉक्सिंग। एक और नया डिवाइस हमारे पास यहाँ पर कंपनी की तरफ से आ चुका है। ये है टेक्नो का कैमॉन i12। जी हाँ दोस्तों, ये मेड फॉर इंडिया डिवाइस है। दैट मींस ये पहले इंडिया में लॉन्च हो रहा है, उसके बाद ये शायद चाइना में लॉन्च होगा। एंड फिलहाल ये वेरिएंट हमारे पास कंपनी की तरफ से आ चुका है। बॉक्स कुछ दोस्तों इस तरीके से यहाँ पर नजर आता है। तो दोस्तों YouTube टेस्ट के अंदर 89 डेसिबल्स मैक्सिमम देखने को मिले हैं। अब दोस्तों बारी आती है लास्ट डिवाइस की, जो है टेक्नो का कैमॉन i12। दोस्तों टेक्नो कैमॉन i12 का स्पीकर ओरिएंटेशन इस तरफ है, तो उसी तरह मैंने फोन को सेट किया है। चलिए अब हम एक रिंगटोन को प्ले कर देते हैं। यहाँ पर दोस्तों एक और रिंगटोन को प्ले करते हैं। दोस्तों रिंगटोन टेस्ट के अंदर जो हमें मैक्सिमम आउटपुट देखने को मिले वो थे 94 डेसिबल्स। तो चलिए दोस्तों अब बारी आ जाती है सेकंड राउंड की, प्ले कर देते हैं यहाँ पे हम एक यूट्यूब की वीडियो को। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मिस्टर टेकी, एक और टेक वीडियो अपने चैनल पर लेकर आया हूं। दोस्तों आज हम कर रहे हैं अनबॉक्सिंग। एक और नया डिवाइस हमारे पास यहाँ पर कंपनी की तरफ से आ चुका है। ये है टेक्नो का कैमॉन i12। जी हाँ दोस्तों, ये मेड फॉर इंडिया डिवाइस है। दैट मींस ये पहले इंडिया में लॉन्च हो रहा है, उसके बाद ये शायद चाइना में लॉन्च होगा। एंड फिलहाल ये वेरिएंट हमारे पास कंपनी की तरफ से आ चुका है। बॉक्स कुछ दोस्तों इस तरीके से यहाँ पर नजर आता है। टेक्नो तो दोस्तों YouTube टेस्ट के अंदर जो हमें मैक्सिमम आउटपुट देखने को मिली वो थी 89 डेसिबल्स। तो दोस्तों अब जाके हमारा स्पीकर ऑडियो टेस्ट कंपैरिजन कंप्लीट होता है। यहाँ पर अगर मैं बात करूं अपने पहले राउंड जो था रिंगटोन टेस्ट, उसके अंदर Redmi 5 और Infinix Hot S3 के अंदर वैल्यू सेम देखने को मिले 91 डेसिबल्स। हमें Infinix Hot S3 के अंदर 90 डेसिबल्स देखने को मिले, और सबसे ज्यादा डेसिबल्स हमें देखने को मिले टेक्नो के कैमॉन i12 के अंदर 94 डेसिबल्स। दोस्तों अगर मैं बात करूं अपने सेकंड राउंड जो था YouTube टेस्ट, उसके अंदर हमें Infinix Hot S3, Infinix Hot 6 Pro और टेक्नो कैमॉन i12 के अंदर सेम वैल्यू देखने को मिली 89 डेसिबल्स, और Redmi 5 के अंदर देखने को मिले 90 डेसिबल्स। यहाँ पर दोस्तों टेक्नो के कैमॉन i12 के अंदर हमें रिंगटोन का जो आउटपुट है वो बहुत ज्यादा देखने को मिला 94 डेसिबल्स, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। बट यहाँ पे हमें YouTube टेस्ट के अंदर दोस्तों सारे फोन्स के अंदर ऑलमोस्ट सेम ही वैल्यूज देखने को मिले। दोस्तों ये थी स्पीकर ऑडियो टेस्ट कंपैरिजन वीडियो टेक्नो के कैमॉन i12 की, और इसका कंपैरिजन बाकी तीन फोन्स के साथ Redmi 5, Infinix Hot S3 और Infinix Hot 6 Pro। बताएगा वीडियो कैसा लगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है प्लीज लाइक बटन को हिट करिए, और ऐसी और कंपैरिजन को देखने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल मिस्टर टेकी को। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।